हेलो फ्रेंड, स्वागत है जीएसएम राकेश चैनल पर। तो फ्रेंड, हमारे पास से सैमसंग का A50 फ़ोन है। इसमें रिंगर प्रॉब्लम है। अभी इसी फ़ोन पर मैंने सॉफ्टवेयर का वीडियो बनाया था। इसमें प्रॉब्लम रिंगर का था। कस्टमर का कहना ये था कि सेट को रीबूट कर लेते हैं तो साउंड आ जाता है, बट कुछ देर बाद इसका साउंड वो चला जाता है। तो इसका मैं एक बार साउंड चेक करा देता हूँ सेटिंग में जाके। तो यहाँ पर साउंड पर जाएंगे, उसके बाद यहाँ पर जाएंगे वॉल्यूम पर। देख सकते हैं इसमें कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो इसका जो प्रॉब्लम है वो हार्डवेयर का है। वैसे मैंने ट्रेसिंग कर लिया है। ट्रेसिंग में हमने पाया है कि इसका जो हमारा रिंगर आईसी है वो रिवॉल्व करके लगा लिया। रिंगर आईसी को वोल्टेज भी मिल रहा है, बट यहाँ पर रिंगर को इनेबल करने के लिए एक सीपीयू से लाइन है वो यहाँ पर मिसिंग है। तो वो कौन सी लाइन मिसिंग है वो मैं आपको डायग्राम में दिखा देता हूँ। उसके बाद इसके जो सीपीयू को निकालेंगे और देखेंगे कि अंदर से माइक्रो जंपर करना पड़ेगा या फिर हमारे लिए सीपीयू रिवॉल्व करके ही काम चल जाएगा। तो आज की वीडियो पूरा देख लीजिएगा। डॉल डेकर के ऊपर वीडियो है, तो वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो फ्रेंड, अब मैं दिखाता हूँ इसमें जो प्रॉब्लम है वो मैंने ट्रेसिंग किया है। तो वो हमारे यहाँ पर ये रिंगर आईसी है, और रिंगर आईसी के लिए देख सकते हैं ये वाली लाइन स्पीकर एम्प I2C SCL लाइन, ये लाइन हमारी मिसिंग है, जो कि यहाँ से इस रजिस्टर को जा रही है और इस रजिस्टर से हमारी ये सीपीयू को जा रही है। ये यहाँ पर जा रहा है 1 2 3 4 5 नंबर पर जा रही है इस रजिस्टर के सामने को। तो ये लाइन मिसिंग है, और ये रिंगर आईसी से ये यहाँ से यहाँ तक ओके है लाइन, बट सीपीयू से यहाँ तक लाइन नहीं आ पा रही है, ये मिसिंग है। तो इसके लिए हम सीपीयू को रिवॉल्व करेंगे और देखेंगे रिवॉल्व करके प्रॉब्लम सोल्व होती है, फिर जंपर मारना पड़ेगा। देखते हैं, अगर जंपर मारना पड़ा है तो जंपर मारेंगे। तो ये सब कुछ ओके है। बाकी का मैंने सेक्शन सब कुछ चेक कर लिया, सारे पर रीडिंग मिल रही है हमारे लिए, बस एक ही लाइन पर रीडिंग हमारे लिए नहीं मिल रही है। तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम हमारे फ़ोन में देखने के लिए मिल रही है। तो अब चलते हैं फ़ोन की तरफ। तो यहाँ पर मैंने फ़ोन से मदरबोर्ड को निकाल लिया है, और मदरबोर्ड कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर मैंने काम किया था, ये हमारी आईसी है, और इस आईसी से इस रजिस्टर पर वैल्यू आ रही है, बट सीपीयू से यहाँ तक कोई भी वैल्यू नहीं आ रही है। तो पीछे भी एक आईसी लगी हुई है, उसको भी मैंने रिवॉल्व करके लगा लिया, वो रिसीवर और माइक के लिए है। तो यहाँ पर हमने फाइंड किया, जैसे ही हमने इस आईसी को, जो लाउड स्पीकर की आईसी है, तो यहाँ पर ये रीडिंग नहीं आ रही थी तो मिसिंग था। तो यहाँ पर हमने सिल्ट को कट कर लिया है। तो अब इसका जो सीपीयू है उसको हम निकालेंगे, और ये डॉल डेकर सीपीयू है। तो सबसे पहले हम इसकी रैम निकालेंगे, उसके बाद सीपीयू निकालेंगे। उससे पहले हम इसका ग्लू कट करेंगे। ग्लू कट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है पेस्टेड आईसी को निकालने के लिए, क्योंकि जो हमारे बगल में कंपोनेंट लगी होती हैं वो पेस्ट के साथ ही हट जाती हैं या फिर उड़ जाती हैं, तो प्रॉब्लम ना बने। तो इसका ग्लू कट कर लेते हैं। ग्लू कट करने के लिए आपके पास कोई भी डिजिटल असेंबली मशीन है तो वो 250 के करीब टेम्परेचर रख सकती हैं। तो हम इसका जो ग्लू है वो कट कर लेते हैं। और वीडियो थोड़ा लंबा है, इसलिए मैंने वीडियो को स्पीड वो बढ़ा दी है, 2x कर दिया है, जो कि आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा क्या क्या मैं यहाँ पर करके दिखा रहा हूँ। तो सबसे पहले इसका ग्लू कट करेंगे, उसके बाद इसकी जो रैम है वो निकालेंगे, उसके बाद सीपीयू को निकालेंगे, और देखेंगे कि हमारी जो ट्रैक है वो हमारा मिसिंग था या फिर सीपीयू ड्राइव होने से ये प्रॉब्लम आया है। तो सबसे पहले हम आईसी निकालने से पहले हम यहाँ पर प्लग पेस्ट डालेंगे, और इसके जो और पास है वहाँ पर डालेंगे। ऊपर कभी भी प्लग पेस्ट ना डालें, कोशिश यही करें, क्योंकि ऊपर से स्मोक बनता है बहुत ज़्यादा, और वो हमारे सांस के थ्रू अंदर चला जाता है और वो प्रॉब्लम भी कर सकता है। तो हमेशा याद रखें कि जो प्लग पेस्ट है वो आपको साइड से डालना है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा जगह बनाने के लिए इसमें टूल ओपनर डालने के लिए जो 2 कैप लगी हुए हैं उनको हम निकाल देंगे। यहाँ पर स्पेस अच्छा खासा हो जाएगा, क्योंकि ये डबल डेकर सीपीयू है। इसका जो सीपीयू है वो बहुत पतला होता है, तो ये अगर हम ज़्यादा ज़ोर जबरदस्ती करें तो ये ख़राब होने का चांस रहता है। तो ये बहुत ज़्यादा सावधानी का काम है। हमेशा याद रखें कि डबल डेकर पर काम करते हैं तो फ्री टाइम में और टाइम निकाल कर ही काम करें, ज़बरदस्ती ना करें।
तो इसकी रैम हमने रैम को निकाल दिया बहुत आसानी से। उसके बाद हम टूल को डालेंगे। तो यहाँ पर हमने कैप निकाले, वहाँ से डालेंगे। यहाँ पर वीडियो थोड़ा क्रॉप हो गया है तो कोई नहीं, अब इधर की साइड से डालेंगे यहाँ पर स्पेस और ऊपर को उठा देंगे। तो देख सकते हैं हमारा CPU बहुत ज़्यादा आसानी से उठ चुका है। हमारा CPU बिल्कुल भी ब्रेक नहीं हुआ, कुछ भी नहीं हुआ। और सबसे अच्छी बात ये देखिए इस वीडियो में हमारी में कि आपको जो पॉइंट हैं, जो NC पॉइंट भी हैं वो भी नहीं निकले हैं। हाँ, अगर हम डिसोल्डिंग करेंगे तो उस टाइम शायद निकल जाए, बट इतना बहुत ना के समान निकले हैं। अभी तक आपने यूट्यूब पर वीडियो देखी होंगी तो बहुत ज़्यादा निकल जाती हैं। तो निकल जाती है, वो कुछ काम के नहीं होती हैं NCN, वो निकल ही जाती हैं, उसको तो कोई नहीं रोक सकता। तब भी यहाँ पर हमारे जो NC पिन है वो बहुत कम निकली हैं। उसका रीज़न ये है कि हमने जो CPU सही टाइम पर निकाला है, हमने कोई भी ज़बरदस्ती नहीं की है। कुछ लोग ये बोलते हैं कि बोर्ड फूल जाता है, तो वही बोर्ड फूल जाएगा अगर आप एक ही जगह पर हीट देंगे। आपको SMD मशीन का नोजल को घुमाते रहना है, रोटेट करते रहना है, तो कभी भी प्रॉब्लम नहीं बनती है। तो यहाँ पर हम डिसोल्डर बार से इसके पैड को क्लीन कर लेंगे। और सबसे बड़ा महत्व जो CPU का है या फिर कोई भी बड़ी IC का है वो क्लीनिंग का है। अगर आप अच्छी तरह से क्लीनिंग नहीं करते हैं बड़ी IC में, तो वो अच्छे से बैठती नहीं है, या फिर एक जगह से उठा हुआ रह जाए, या फिर कोई पॉइंट है, वो पिन है, वो ट्रैक है, वो कनेक्ट ना हो तो प्रॉब्लम बन जाती है। छोटी IC में ज़्यादा बड़ा काम नहीं होता है। छोटा IC है तो वो एक तरफ से नहीं उठेगा, ज़्यादातर पूरा ही लग जाएगा और उसे क्लीन करना भी आसान है। तो बड़ी IC में ज़्यादा बॉल होती हैं, छोटा बॉल होती हैं, तो उसको कनेक्ट करना सारी पिन को तो थोड़ा सा अलग काम हो गया। तो इसको क्लीन करना बहुत ही ज़्यादा है। तो आपको हमेशा याद रखें कि कभी भी बड़ी IC पे काम करते हैं, वैसे तो छोटी IC को भी अच्छे से क्लीन करना चाहिए, बट बड़ी IC पर ज़्यादा गौर दें कि वो क्लीन करने पर कोई पॉइंट या फिर ट्रैक रह ना जाए। तो अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है। जितनी बार क्लीन करोगे अच्छा ही अच्छा है। अब ये नहीं है कि लगातार करते रहना, जब तक काम करते रहना जब तक आपको ना लगे कि हाँ हमारा जो पैड है वो क्लीन नहीं हो चुका है। तो यहाँ पर हमने थोड़ा सा प्लग पेस्ट डाला है, और प्लग पेस्ट हम बार बार डिसोल्डर पर लेंगे। उसके बाद चारों तरफ हल्के हाथ से इसे चलाते रहेंगे। और आपको बता देता हूँ, ये आयरन मैं अभी वीडियो लेकर आया था जुगाड़ वाला, वही मैं आयरन यूज कर रहा हूँ। काफ़ी ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, बट इसमें एक प्रॉब्लम है। कुछ लोगों ने कमेंट भी किया था कि स्लीप मोड, यानी कि ये रेगुलर इसका बीटा वो हीट होता रहता है, स्लीप मोड में नहीं जाता है। तो इसका जुगाड़ आ जाएगा, मैं अभी टाइम नहीं मिल पा रहा है। थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ था अभी स्वास्थ्य के लिए, अब स्वास्थ्य ठीक है बट टाइम नहीं है। तो किसी दिन इसका पूरा सर्किट अच्छे से बना दूंगा, तो थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा। बाकी का आयरन बहुत अच्छा काम कर रहा है। तो देख सकते हैं हमारे ट्रे का वो क्लीन हो चुके हैं। यहाँ पर इतना ही क्लीन काफ़ी है यहाँ पर। तो आप चाहें तो और भी क्लीन कर सकती हैं, बट यहाँ पर हमारा जो काम है क्लीनिंग का वो हो चुका है। तो अब यहाँ पर हम ट्रिक चेक कर लेते हैं कि हमारी जो लाइन है वो मिसिंग तो नहीं है। तो यहाँ पर हमारे लिए बीप आ रही है। तो फ्रेंड बताना चाहूँगा कि यहाँ पर अभी बीप आ रही थी, ये पार्ट 2 है, यानी कि जो सक्सेस नहीं हो पाया था, तो मैंने ये दोबारा से CPU को निकाला और ये वीडियो मैंने बना लिया है। तो यहाँ पर जो ट्रिक है वो यहाँ पर निकालना पड़ा, यानी कि एक जंपर है वो हमारा मिसिंग था, वो यहाँ पर CPU के अंदर से हमने निकाल लिया है ट्रिक बनाकर। और ये वीडियो बाद का है, बट वीडियो में मैं ऐड कर रहा हूँ, क्योंकि अगर मैं फिर से वीडियो बनाता तो सेम प्रोसेस रहता, CPU को निकालना, क्लीनिंग करना, तो अलग हो जाता मैटर, थोड़ा सा बड़ा हो जाता, तो इसलिए। और यहाँ पर हम डिसवेल्डिंग कर देंगे इसकी पिन के आसपास के, जो कि आसानी से लग जाए। तो देख सकते हैं ये हमारा CPU है। अब CPU को हम क्लीन करेंगे, सॉरी ये रैम है, तो इस रैम को हम क्लीन करेंगे। उसके बाद CPU को क्लीन करेंगे। उसके बाद CPU की जो रैम वाली हॉल हैं उनको हम क्लीन करेंगे। तो उसके बाद हम इसको बैठा देंगे। तो देखते रहें वीडियो को पूरा। अगर आप डॉल डेकर में कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, फंस रहे हैं, तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा आपको क्या क्या करना है। तो वीडियो थोड़ा लंबा है, यहाँ पर मैं वॉइस ओवर नहीं करूँगा क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम लगा है इस वीडियो में। तो देख लीजिएगा, जहाँ पर ज़रूरत है वॉइस ओवर की तो वहाँ पर वॉइस ओवर किया है, बाकी का आप इंजॉय करिए, देखिए।
मैंने किस तरीके से इस फ़ोन को सक्सेस किया है।
तो फ्रेंड यहाँ पर हमारा सारा काम है वो हो चुका है। अब हमारा काम रह गया है CPU और रैम को लगाने का। तो फ्रेंड ये पार्ट 1 है, जो अभी मैंने जंपर का वीडियो बना के ऐड किया था वो पार्ट 2 था। उसका सारा पार्ट मैंने नहीं जोड़ा, क्योंकि जो हमने पार्ट 1 में बताया है वो ही पार्ट 2 में था। क्योंकि ये फर्स्ट टाइम में सक्सेस नहीं हो पाया फ़ोन। उसका रीज़न ये था कि ये ट्रैक था वो पहले रीडिंग दिखा रहा था, कनेक्टेड दिखा रहा था। जैसे हमने CPU को रिवॉल्व करके लगाया फर्स्ट टाइम में, तो उसके बाद डिस्कनेक्ट दिखाने लगा। तो ये माइक्रो जंपर करना पड़ा। तो माइक्रो जंपर का मैंने वीडियो थोड़ा सा जोड़ दिया था, बाकी का ये दोबारा से रिवॉल्विंग करना पड़ा, ये उसका वीडियो मैंने नहीं जोड़ा है। क्योंकि उसमें जो हमारा पेस्टेड IC था वो पेस्ट हटाने का तरीका था वो नहीं था, क्योंकि फर्स्ट पार्ट में ही हमने हटा दिया था। तो ये मैंने उचित समझा कि पार्ट 1 जोड़ दिया जाए। बाकी का आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर प्रॉब्लम आया कि हमारा जो जंपर था वो डिस्कनेक्टेड दिखाने लगा। तो कोई नहीं, हमारा जो काम है वो यहाँ पर हो जाएगा, और आपको जो भी आज समझना है वो आप इस वीडियो से समझ पाएंगे। ऐसा नहीं है कि नहीं समझ पाएंगे। तो यहाँ पर थोड़ा सा CPU वो हटाया, अभी ये पूरा कनेक्ट नहीं हुआ था। कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। हमारा जो नोजल है वो लग गया था। उसका प्रॉब्लम ये था कि नोजल लगने का कि मेरा जो माइक्रोस्कोप है उसमें जो स्पेस है थोड़ा सा डाउन है, क्योंकि मैंने यहाँ पर जो लेंस है वो 0.7 यूज़ किया है। 0.5 करता तो हाइट है वो बढ़ जाती, तो थोड़ा सा ऊंचाई बढ़ जाती है, बट वो काउंटर के हिसाब से सही नहीं है, यही कंफर्टेबल है। तो कोई नहीं, हमारा काम हो जाएगा। जैसे भी काम हो जाता है, कभी कोई दिक्कत आती है तो वो फेस करना पड़ जाता है कभी का, क्योंकि कैमरा की वायर है वो पीछे की तरफ लगी हुई है, तो पीछे से हम SMD मशीन नहीं चला सकते हैं। तो कोई नहीं, हमारा CPU वो लग चुका है। अब यहाँ पर तुरंत ही हम रैम को लगा देंगे। अच्छे से क्लीन कर लिया। चेक करना चाहें तो आप चेक कर सकते हैं इसे विदाउट रैम की रीडिंग और अपने कंप्यूटर में पोर्ट को। तो जैसा आप उचित समझें वैसा आप काम कर सकते हैं। बाकी का यहाँ पर मैं चेक नहीं करूँगा, क्योंकि ऑलरेडी मैंने इसको क्लीन अच्छे से कर रखा है। तो यहाँ पर हम रैम को लगा देते हैं। और रैम आप हमेशा याद रखें कि आप जो रैम है लगाने, CPU को मूव करा दे, थोड़ा सा देख लें फैल जाए, मगर रैम को नहीं हिलाएं, क्योंकि रैम अपनी जगह पर खुद ही पहुंच जाएगी, अपने यहाँ पे जहाँ पर है वो पहुंच जाएगी। क्योंकि अगर आप रैम को मूव कराते हैं तो मुझे लगता है डॉल डेकर है ये, तो नीचे से पिन डिस्कनेक्ट हो जाए या फिर कुछ प्रॉब्लम आए। बाकी का अपना अपना तरीका है। मैं यहाँ पर इस रैम को बिल्कुल भी नहीं छेड़ा कहानी नहीं करूँगा। तो हमारी रैम है वो यहाँ पर लग चुकी है। और यहाँ पर हमारे 2 कैप थे वो हमने निकाल लिए थे, उन कैप को यहाँ पर लगा देते हैं। और यहाँ पर जो भी कंपोनेंट है वो हमेशा याद रखें कि ये नहीं है कि कैप निकाल दिया तो उसे ना लगाएं। अगर कंपनी ने कोई भी कंपोनेंट दिया है या फिर कोई भी एक रबड़ भी दिया है या प्लास्टिक भी दिया है तो वो कुछ काम के लिए दिया है। तो कोई भी कंपोनेंट, कोई भी चीज़ आपने निकाला है टाइम काम करते के टाइम, उसे आप लगा के ज़रूर दें। अब यहाँ पर मैंने जो शील्ड है वो खेड़ा है, इसके ऊपर एक हीट सीटिंग होता है वो हट गया है, तो कोई नहीं, हम उसे अलग से लगा देंगे। तो हमेशा याद रखें कंपनी ने कुछ दिया है तो उसे आप लगा के वापस दें कस्टमर को, कुछ ना कुछ उससे बेनिफिट ही होगा। तो हमने कैप को लगा दिया है। अब यहाँ पर हमारा एक रजिस्टर और कैप शॉर्ट थी आपस में, तो वो हमने हटा दिया। तो हमारा काम है कंप्लीट हो चुका है। अब फ़ोन को हम ऑन करके देखेंगे, मदरबोर्ड को थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं, उसके बाद बॉडी में लगाएंगे, उसके बाद यहाँ पर चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड फाइनली हमारा जो फ़ोन था वो रिपेयर हो चुका है। और इस फ़ोन में हमारे लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ा, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करना पड़ा, क्योंकि जब जो मैंने इसका जो CPU निकाला था तो इसकी जो लाइन थी यहाँ से मिसिंग दिखा रहा था CPU तक। बट जैसे मैंने CPU निकाला तो मैंने मल्टीमीटर से चेक किया इस लाइन को, तो CPU तक लाइन आ रही थी। तो जैसे मैंने CPU को लगाया उसके बाद फिर से लाइन मिसिंग दिखाने लगा, तो वो डिस्कनेक्ट हो रहा था, कनेक्ट हो रहा था बार बार, तो वो प्रॉब्लम करने लगा। उसके बाद मेरे लिए फिर से CPU निकालना पड़ा। उसका मैंने वीडियो दोबारा से नहीं बनाया, क्योंकि वीडियो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बड़ा था और डबल वीडियो को कौन देखता। तो यहाँ पर दूसरी बार में मैंने CPU को लगाया तो सेट डेड हो गया। और फिर तीसरी बार मैंने
सीपीयू को निकाल के लगाया तो ये फ़ोन ऑन हो चुका है। और इसका जो जंपर है वो मैंने सीपीयू के अंदर से लिया है। स्पीकर की जो हमारी इनेबल सिग्नल के लिए लाइन थी वो यहाँ पर जंपर निकाल के मैंने जंपर लगा दिया है। तो यहाँ पर ये शील्ड लगी हुई थी, शील्ड को मैंने रिमूव कर दिया था क्योंकि सेकंड टाइम में ये फ़ोन है वो डेड हो गया था। मैंने सोचा कि इस पर हीट चली गई है तो ये मैंने रिवॉल्व करके लगाना पड़ा। तो हीट नहीं पहुँची थी इसमें, जो रैम थी वो अच्छे से कनेक्ट नहीं हो पाई थी सेकंड टाइम में। और इस फ़ोन से हमारे लिए बहुत कुछ सीखने के लिए मिला, जैसे कि यहाँ पर हमारी जो रैम है वो डिस्कनेक्ट है, वो क्या रीडिंग मिलनी चाहिए, सीपीयू डिस्कनेक्ट है तो क्या रीडिंग मिलनी चाहिए, और सीपीयू की जो हॉल है वो उसको कैसे क्लीन करना चाहिए। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इस फ़ोन से हमारे लिए सीखने के लिए मिला। टाइम तो लगा बट ये फ़ोन हमारे लिए कुछ ना कुछ नया सिखा के भी जा रहा है। तो कोई नहीं, अब फ़ोन को मैं ऑन कर लेता हूं और आपको दिखा देता हूं इसमें जो साउंड की प्रॉब्लम थी वो सॉल्व हो पाई है या नहीं हो पाई है। मदरबोर्ड वो ही है, आपको मैंने दिखा दिया यहाँ पर जंपर किया है मैंने ये। तो फ़ोन को ऑन करके देख लेते हैं हम। तो फ्रेंड हमारा जो फ़ोन है वो ऑन होने के लिए स्टार्ट हो चुका है, बूट हो रहा है। और सबसे बड़ी खुशी की बात मेरे लिए ये हो रही है कि डॉल देकर हम विदाउट इंस्टीट्यूट के कोर्स किए सक्सेस कर दिया। सबसे बड़ी खुशी की बात यह है कि हम कोई इंस्टीट्यूट ज्वाइन नहीं किया, कहीं से भी कुछ नहीं, बस यूट्यूब से वीडियो देखा और यूट्यूब पर ही हमने वीडियो डाल रहे हैं और यूट्यूब की वीडियो से ही हम इसको बना पाए हैं। तो एक बार मैं साउंड सुना देता हूँ, देख सकते हैं ये भाई मदरबोर्ड है, इसमें चाइनीज़ पहले अगर वीडियो को स्टार्टिंग का देखते हैं तो ये सब कुछ आ रहा होगा। तो देख सकते हैं साउंड आ चुका है, बरकरार हमारा फ़ोन वर्क कर रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहा। तो इसकी जो रीडिंग की वैल्यू के लिए मैं स्पेशली वीडियो बनाऊंगा। तो वीडियो थोड़ा लंबा हो गया तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर देना, चैनल पर न्यू तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लेना। तो मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में। थैंक फॉर वॉचिंग।